हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फैंटास्टिक टिक में। आज मैं नेक बैंड ने एक हेडफोन लेके आया हूँ। नेक बैंड, बहुत सारे नेक बैंड्स की हमने अनबॉक्सिंग की है। आज पर एक अच्छा हेडफोन भी ज़रूरी है, तो हेडफोन लेके आया हूँ, उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखते हैं कितना अच्छा हेडफोन है। यूबॉन, आपने सुना ही होगा नाम। तो टाइगर शॉप एडवर्टाइज़ करते हैं उसकी, यूबॉन ब्रांड का है। यूबॉन, इसका मॉडल नंबर GBT-5605 करके इसका मॉडल नंबर है। 8 घंटे की बैकअप है, मतलब अच्छी खासी बैटरी। वैसे भी हेडफोन्स में नेक बैंड के कंपैरिजन में कम ही बैटरी बैकअप रहती है, लेकिन 8 घंटा भी एक अच्छी खासी बैटरी बैकअप है। और इसको अनबॉक्स करते ही नीचे बहुत सारे फीचर्स दिए, जैसे कि देखो, वायरलेस है, पावरफुल साउंड है, साउंड क्वालिटी भी बहुत अच्छा है। एचडी कार्ड लगा के आप इसको यूज़ कर सकते हो, किधर भी लेके जा सकते हो। एफएम में 8 घंटे की बैटरी बैकअप, वो तो देखे ही। ऐसे ही बाजू में पीछे भी बहुत सारे फीचर दिए, जैसे कि इसकी लुक दिया है। इधर देखो, लुक भी बहुत अच्छा है दिखने में। जैसे कि इधर कॉल का बटन दिया है, चार्जिंग पॉइंट, वो हम अंदर देखेंगे इसको अनबॉक्सिंग करते समय। चलो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और इसके बहुत सारे फीचर देखते हैं। तो ओपन करता हूँ इसको। वाह, कितना सारा सामान। इसको साइड में रख दो, बॉक्स को। पहले तो ये उसकी पैम्पलेट, अंदर बहुत सारे कितने टाइप्स के यूबॉन के ब्रांड्स है, जैसे कि आप पढ़ लेंगे जैसे खरीदेंगे। ये कार्ड है, इसका चार्जिंग पॉइंट, अच्छा केबल वायर है। इसके फीचर्स के लिए बुक दिया है, तो साइड में कर दूँ। पहले तो इसको निकालता हूँ और देखता हूँ किस टाइप का हेडफोन है ये। ओह, ब्लैक कलर का है। इधर सिल्वर कोटिंग दिया है। इधर यूबॉन कलर का नाम लिखा है इस पे। साइज बड़ा करने के लिए ये अच्छा है। इधर आप इधर नोटिस करेंगे, ये स्पंज जैसा है कि सॉफ्ट है, एकदम सॉफ्ट ही इसका डिज़ाइन। इधर साइड में इधर बहुत सारे फीचर्स दिए, जैसे कि आप देख सकते हैं। इधर चार्जिंग पॉइंट है, ये देखो, चार्जिंग पॉइंट हुआ। ये आपका ऑडियो ऑक्स केबल के लिए ये चार्जिंग पॉइंट है। ये ऑन ऑफ बटन है, सॉरी, ये ऑन ऑफ बटन है, ये चार्जिंग पॉइंट है। ये गाना चेंज करने के लिए, और इधर आपका कॉल उठाने के लिए इधर कॉल बटन दिए। ऐसे ही मस्त हेडफोन्स है। और इसको आप ख़रीदना चाहते तो नीचे इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, उधर जाके आप आराम से इसको ख़रीद सकते हैं। ज़्यादा महंगा भी नहीं है, सस्ता ही है। आप उधर जाके ख़रीद सकते हो, और यूज़ करने के लिए भी मस्त है। वाह, अच्छा हेडफोन है। और ऐसे ही अच्छा आपको वीडियो लगा प्लीज़ लाइक कर दे और सब्सक्राइब करें, और साइड में ये बेल आइकन को दबा के हमसे जुड़ जाए। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। गुड बाय।